एक दिन बंदर और बिल्ली जंगल में घूमते घूमते बहुत भूखे हो गए। बंदर बोला, चलो खिचड़ी बनाते हैं। बिल्ली बोली, बढ़िया। तुम चूल्हा जलाओ, मैं चावल लाती हूँ। खिचड़ी पकने लगी। खुशबू ऐसी कि दोनों के मुंह में पानी आ गया। तभी बंदर बोला, मैं देखता हूँ पक गई या नहीं। उसने उंगली डाली और चाट ली, अभी नहीं पकी। थोड़ी देर बाद बिल्ली बोली, अब मैं चखती हूँ। उसने थोड़ा चावल खाया, थोड़ा और पकने दो। ऐसे ऐसे करके दोनों खिचड़ी चख चख कर खा गए। आखिर में जब खाने का समय आया, थाली में सिर्फ एक दाना बचा था। दोनों बोले, अरे, खिचड़ी किसने खा ली? और फिर दोनों हंस पड़े, हमने ही तो खा ली।